हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये कहवे बनाने का तरीका। ये कहवा सर्दियों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है, फ़ायदेमंद है। इसे आप ऐसे भी पी सकते हैं सुबह सुबह खाली पेट में। बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, बिलीव मी गाइस। यहाँ मैंने तुलसी की पत्तियाँ तोड़ रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा। यहाँ मैंने एक मुट्ठी तुलसी की पत्ती तोड़ ली है, और अब हम चलेंगे कहवा बनाने के लिए। तो यहाँ मैंने 1.5 कप पानी डाला है, 1.5 गिलास, और इसे अब हम इसमें डालेंगे हम लोग 1 चम्मच जीरा, 2 इंच का हल्दी, कच्ची हल्दी है, मैंने खेत से उखाड़ी है तो ये कच्ची हल्दी है, और अदरक 1/2 इंच, तुलसी के पत्ते 10-12 काली मिर्च, 10-15 लौंग, और 1/2 इंच का दालचीनी का टुकड़ा। ये सारी चीज़ें हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। अगर आपको कफ कोल्ड नहीं भी है फिर भी आप ये बना के सुबह सुबह पी सकते हैं खाली पेट में। कफ कोल्ड के लिए तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। 2 से 3 बार पीने पे ही आपको बहुत आराम महसूस होगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हम इसे 15 से 20 मिनट तक यूं ही उबाल लेंगे। ताकि इसका सारा जो अर्क है ना वो सब पानी में चला जाए। ये हो चुका है, हम इसे बंद कर देंगे हीट को। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ मैं इसे 1 कप में निकाल रही हूँ। आप इसे नींबू का रस डालकर और हल्का सा नमक डाल करके सर्व कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं अगर आपको कफ हो रहा है तो, नहीं तो आप ऐसे ही पिएं इसे। ये सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, और इसे ट्राई ज़रूर करिएगा एक बार।